क्या गाड़ी की आवाज? 108 की आवाज। ये कुत्ते का आवाज, जो कुत्ते को पत्थर मारते कैसे बोलता है? और ये पापा की आवाज, आवा आवा, ये पापा, आवा आवा आवा, पापा आवा। जब पापा घर पे जाता है तो बेटा क्या बोलता है? जब गुस्सा में मम्मी आती है तब बेटा को जब मारती है तो कैसे रोता है? उस टाइम पापा घर पे पहुंच जाता है, बेटा क्या बोलता है?